जाने वाले ना जा दिल तोड़ के, ओ जाने वाले, ओ जाने वाले। दोस्तों अगर ऐसा इफेक्ट आप लोग डालना चाहते हैं, ऐसा सॉन्ग बनाना चाहते हैं, तो मेरे वीडियो को एंड तक देखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक करें। दोस्तों अगर आप लोग अपने साउंड में इस तरह के इफेक्ट डालना चाहते हैं तो आपको दोस्तों एक ऐप्स डाउनलोड करने की ज़रूरत पड़ेगा। वो ऐप्स के बारे में बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले आपको मेनू ओपन करना है। मेनू को ओपन करने के बाद आपको दोस्तों प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर से एक इको साउंड रिकॉर्डर यानी इको वॉइस रिकॉर्डर ऐप्स को डाउनलोड कर, जो जैसे ये रहा। ये देखिए दोस्तों रेड कलर का ये है जो वॉइस रिकॉर्डर का सिंबल है। मैंने इस ऐप्स को 500,000 यानी 500,000 लोगों ने डाउनलोड करा। इसका रेटिंग भी अच्छी है 3.9। इस ऐप्स को दोस्तों मैं इस ऐप्स को इंस्टॉल नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैंने इस ऐप्स को ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा हूँ। वैसे इस ऐप्स को ओपन करता हूँ। पहले ओपन करके बताता हूँ कैसे क्या प्रोसेस है इसका। आपको दोस्तों सेटिंग में जानी है। सेटिंग में जाने के बाद आपको रिकॉर्डिंग सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपको सेटिंग में जाना है और इंस्टेंट रिप्ले को ऑन और इको इफेक्ट को ऑन। इको वॉल्यूम को आपको 40% रखना है और ये इको डेली को आपको 0.2 सेकेंड पे सेट कर देना है। और आपको फिर उसके बाद आपको बैक चले आना है। अभी मैं गाना गा के जाने वाले न जा दिल तोड़ के, ओ जाने वाले, ओ जाने वाले, जाने वाले न जा दिल तोड़ के, ओ जाने वाले, ओ जाने वाले। उसके बाद दोस्तों इसको स्टॉप कर देना। स्टॉप करने के बाद आपको दोस्तों वो रिकॉर्डिंग फाइल में जाना है। रिकॉर्डिंग फाइल में जाने के बाद आपको इसको सेव करना है। ये सेव का बटन है और सेव विथ इको इफेक्ट यानी इको इफेक्ट के साथ आपको सेव करना है। ये आपका सेव हो गया। ये दोस्तों अभी ये इस ऐप्स को आपको बजा कर दिखाते हैं। देखिए बैक चले जाते हैं। बैक जाने के बाद आपको आपके फाइल मैनेजर में डाउनलोड फाइल में जाकर ये सेव हो जाता है। अभी बजा के दिखा इंटरनल मेमोरी में फाइल मैनेजर में गया। फाइल मैनेजर जाने आपको इंटरनल मेमोरी को ओपन करना है। मेरा इंटरनल मेमोरी ओपन हो गया और उसमें डाउनलोड नाम का फोल्डर होगा। डाउनलोड नाम का फोल्डर उसमें इको लिखा होगा। इको को ओपन करना है। इको को ओपन हो गया। अब इसको बजा के दिखा रहे चलिए। जो मैंने अभी जो सॉन्ग गाया उसको बजा के दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों जाने वाले ना जा दिल तोड़ के, ओ जाने वाले, ओ जाने वाले, जाने वाले ना जा दिल तोड़ के, ओ जाने वाले, ओ जाने। जैसे दोस्तों मेरा गाना इफेक्ट जो मैंने गाना गाया था उसका इफेक्ट करके सुनाया। इस ऐप से आप बिना म्यूजिक का अच्छा सा अच्छा सॉन्ग गा के आप उसको इफेक्ट डाल सकते हैं और अपने आवाज़ को सुरीली बना सकते हैं। मेरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।